बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से तेज़ ठंडी हवाएं, बारिशें, बर्फबारी का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कम शिद्दत का एक मगरबी सिस्टम मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त चित्राल, धीर, सुवात, कालौम, मंदियान, बाबू सरटाप, चारबाग, पटग्राम, हरीपुर, इसके अलावा गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, भंगरोट, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट, इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। चंद मकामात पर हल्की बारिश और ऊपरी पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में मज़ीद शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान चित्राल, धीर, सुवात, कालौम, मंदियान, बाबू सरटाप, चारबाग, पटग्राम, हरीपुर, इसके अलावा गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, भंगरोट, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट, इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी में तेज़ ठंडी हवाओं के साथ कहीं हल्की बारिश तो कहीं पर बर्फबारी का इम्कान है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।